जैसे ही कोई शेर दहाड़ता है तो मूवीज में हमें उसकी आवाज कुछ ऐसे सुनाई जाती है, जबकि रियलिटी में ये शेर की असली आवाज है ही नहीं, बल्कि ये तो एडिटेड वॉइस है। क्योंकि एक असली शेर की आवाज रियल लाइफ में कुछ ऐसी होती है। और वही हॉलीवुड वाले अमेरिकन नेशनल बर्ड ईगल की आवाज को मूवीज में बहुत बड़ा चढ़ाकर कुछ ऐसे सुनाते हैं, ताकि हमें लगे कि ईगल में बहुत दम है। लेकिन वास्तव में जब ईगल मुंह खोलता है तो कुछ ऐसे सुर बाहर निकलते हैं।